नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम सभी लोग सुनते हैं आयुर्वेद से जुखाम, बुखार और खांसी को तुरंत सही कर सकते हैं। आजकल तापमान में उतार चढ़ाव लगातार जारी है। दिन में धूप खिलने से तापमान बढ़ जाता है तो रात में पारा लुढ़क जाता है। ऐसे में थोड़ी असावधानी आपकी सेहत बिगाड़ सकती है। आयुर्वेद शास्त्र में इस समय को सांधि काल कहा जाता है। ऐसे मौसम में रोग अधिक शीघ्रता से शरीर पर हमला बोल देते हैं। खासकर अगर आपका शरीर कमज़ोर है तो लापरवाही काफ़ी महंगी भी साबित हो सकती है। लेकिन सांधि काल में बीमारियों से बचने के लिए आयुर्वेद में घर के छोटे छोटे नुस्खे बताए गए हैं जो ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए कारगर साबित हो सकते हैं। आयुर्वेद का अर्थ है लंबी आयु का रहस्य। आयुर्वेद में 75% रोगों को दूर करने के लिए घर के रहन सहन और जीवन शैली पर निर्भर करता है, जबकि 25% औषधियों से उपचार किया जाता है। सर्दियों में बुखार का हमला मनुष्य पर कभी भी हो सकता है। मौसम बदलना शुरू हुआ नहीं कि बुखार ने आ घेरा। मच्छरों का आक्रमण भी मलेरिया जैसे जानलेवा बुखार को आमंत्रित कर देता है। ऐसे में आवश्यकता होती है कि उचित इलाज और सही जानकारी की जो घर में आसानी से उपलब्ध हो सकते हैं। आयुर्वेद चिकित्सक डॉक्टर के.डी. शर्मा कहते हैं कि बदलते मौसम में सर्दी, खांसी व जुकाम जैसे रोग जल्दी पनपते हैं। इस मौसम में पौधों में फूल खिल रहे होते हैं, जिससे वातावरण में पोलन की अधिकता हो जाती है। इसके अलावा धूल अधिक होने से गला खराब हो जाता है, जो बाद में गंभीर रोग के रूप में पनप जाता है। सामान्य कोल्ड और खांसी के उपचार के लिए बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। तुलसी या ठंड के मौसम में लाभदायक है। तुलसी में काफ़ी अपचारी गुण समाये होते हैं जो जुकाम और फ्लू आदि से बचाव में कारगर हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर हो जाता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी पत्तियां प्रत्येक 5 ग्राम पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इसे पीने से आराम मिलता है। सर्दी और जुकाम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। अदरक को महाऔषधि कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कफ वाली खांसी हो तो उसे रात को सोते समय दूध में अदरक उबाल कर पिलाएं। अदरक की चाय पीने से जुकाम में फ़ायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से आराम मिलता है। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का भी होता है। इसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आप तकलीफ से निजात पाएंगे। जुकाम और खांसी के इलाज के लिए यह बहुत अच्छा देसी इलाज है। 2 चुटकी हल्दी पाउडर, 2 चुटकी सौंठ पाउडर, 2 चुटकी लौंग का पाउडर, 1 चुटकी और बड़ी इलायची, आधी चुटकी छोटी इलायची लेकर इन सबको 1 गिलास दूध में डालकर उबाल लें। इस दूध में मिश्री मिलाकर पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। शुगर वाले मिश्री की जगह तुलसी का पाउडर मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। जुकाम और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या को भी दूर करता है। जुकाम और खांसी होने पर 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन करने से फ़ायदा होता है। दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म कर लें। इससे बंद नाक और गले की खराश दूर होगी। सीने में होने वाली जलन से भी यह बचाता है। हथी नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं ले। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा व तत्काल आराम मिलेगा। इलायची न केवल बहुत अच्छा मसाला है बल्कि यह सर्दी और जुकाम से भी बचाव कराता है। जुकाम
होने पर इलायची को पीसकर रुमाल पर लगाकर सूंघने से सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा चाय में इलायची डालकर पीने से आराम मिलता है। दोस्तों, अगर यह वीडियो के साथ सुनाई देने वाला ऑडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।